कल जो हम जंगल में घुसे थे ना वैसे ही जंगल है समझे बात। लेकिन इसमें ऑफ रोडिंग के लिए ना साथ में होना चाहिए गाइड। वो तो है, बहुत सारा अमरेश्वर दिखा दे रहे हैं ना। मेरे को तो रुको ना, वहाँ कोई बैठा भी तो नहीं था। सवाई माधोपुर कहाँ ढूंढ रहे हो? गूगल में। नेटवर्क का इशू है। नेटवर्क नहीं रहता है ना सब जगह, कोई जा भी नहीं रहा है, एकदम सुनसान है। नेटवर्क नहीं दिखा रहा है। और 10:30 बजे कोई नहीं दिख रहा है ठंड में। गेट पे जाके पूछे, बोले गेट पे कोई है ही नहीं, मतलब कोई फॉरेस्ट गार्ड वगैरह तो होना चाहिए ना। वो भी नहीं है, तो वो है ना थोड़ा सा रिस्की हो फॉरेस्ट जाता गार्ड आया है। है। उससे पूछूं है कहाँ? ये नहीं चल रहा है गूगल मैप पे। भैया ये अमृतसर महादेव मंदिर का रास्ता यही है, कितना जाना है? सेफ है ना? कौन सा रास्ता है? हैं? इस साइड वाला रास्ता है, इस साइड लोग जाते हैं यहाँ पे, आप भी वहीं जा रहे हो? इधर से आपके पीछे। हाँ चलते हैं ना। अरे मैंने लगा दी, 4 मिनट दिखा है। कल तो वीडियो में देखा था कि यहीं गेट के सामने घूम रहा था। घूमने दो ना, हम भी घूम रहे उसी के साथ। रास्ता देखो बहुत जबरदस्त है। रास्ता ये तो जीप ले जाने के लिए रास्ता है, ये तो हाँ। हमारे गाड़ी ले जाने के लिए थोड़ा ना रास्ता है। हाँ। तो जीप चलाने वाला रास्ता है। जय बाबा अमरेश्वर महादेव, हमारे साथ रहना। ये दिखा रहा है पूरा, आगे जा रहा है ये थोड़ा जंगल का ही पार्ट है यार। हाँ जंगल ही है। हम जा कल हम कैंटर में जहाँ घूमे थे वही वाला ऐसा ही रास्ता है बिल्कुल। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः। ऑफ रोडिंग करने के लिए गाड़ी थोड़ी ना है। देखो ये वल्चर्स, सॉरी पीकॉक देखो। पीकॉक्स देखो, पूरा झुंड है ये तो। लेकिन हम उतरेंगे नहीं अंदर इस तरफ भी इतने बड़े बड़े, अंदर से ही लेंगे। उतरेंगे नहीं, अंदर से ले सकते हैं। रास्ता ऑफ रोडिंग का रास्ता है, इसमें तो थार लेके आना चाहिए था। कोई नहीं, कभी फिर ले आएंगे थार अगर लाना पड़ा। अभी आ ही गए बस। हर हर महादेव। ये गेट्स बंद है उस तरफ से, पता नहीं किस लिए नाला भी खोद रखा है। उस साइड का जंगल का जानवर यहाँ नहीं आ पाए। ये तो दिखाता ही नहीं कुछ। नहीं गूगल दिखा रहा है। गूगल का बहुत ज्यादा है। ये ऐसे करके दिखा रहा है, देखो इधर इस रास्ते से दिखा रहा है। तो रास्ता ही नहीं है। इधर से दिखा रहा है। वो बंदा कहाँ चला गया? वो तो बहुत आगे चला गया। तो उसके पास तो बाइक है, फटाफट जा रहा है। ये तो इधर से दिखा रहा है, लेफ्ट हैंड साइड में हमारी गाड़ी जा रही है। 1 मिनट दिखा रहा है। नमः शिवाय, ओम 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 नमः शिवाय, ओम
जीप का ही रास्ता है भाई, जीप वाला रास्ता है। मेरा गाड़ी चला आ रहा है, फोर्ड है, चल जाता है। ये खड़ा हुआ है, ये यहाँ खड़ा किया है, यहीं होगा। ये कार भी खड़ा है, ये अरे गाड़ी और ओह माय गॉड, ऊपर है ये। यही होगा। ये तो बंद कर दिया गूगल ने दिखाना, यही है वो बाइक वाला भी यहीं पर खड़ा कर। हाँ, ये तो यहाँ पे खड़ा हुआ है। आज सोमवार भी है ना? हाँ, सोमवार भी है, बाबू का बर्थडे भी है मेरे। यही हाँ, पैक कर देना गाड़ी, हाँ गाड़ी को पैक कर देना। हाँ, बैक कर देना, ये कह रहे। पैक करके जाना मतलब लॉक करके जाना। अच्छा, पैक बोला, मतलब बैक तो बैग तो गाड़ी को पैक करके जाना तो बोल रहे हैं, तो बदमाशी भी कर सकता है ना। इधर ये भी है, और सुअर और बंदर भी है। एक गाड़ी कोई और खड़ा है। चल जय भोले बाबा, नमस्ते। हैंडबैग ले लेती हूँ। ये लोग हैं बाबू, थोड़ा ध्यान से, है ना आप।